الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وقال تبارك تعالى فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لو كفرن عنهم سيئاتهم ولو ادخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا أن نجاهد في سبيلك بأموالنا وأنفسنا اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك آمين يا رب العالمين حضرات آج ذوالحجہ کی 25 تاریخ ہے اور ہمارے ہاں کچھ تاریخوں کا جو اختلاف ہے اس کی اوپر سے ہو سکتا ہے کہ 26 ہو آج سے 1384 برس قبل تقریباً آج کے دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر قاتلانہ حملہ ہوا تھا اس لیے کہ بعض روایات میں 26 ذوالحجہ کا تعین ہوا ہے اور بعض میں الفاظ یہ آئے ہیں کہ ذوالحجہ کے 4 دن باقی تھے جس دن کے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پر یہ قاتلانہ حملہ ہوا حج سے واپسی کو ابھی چند ہی دن ہوئے تھے اور اسی سفر حج کے دوران حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک موقع پر زمین پر لیٹ کر اور ہاتھ آسمان کی طرف پھیلا کر اللہ سے دعا کی تھی کہ پروردگار میری ذمہ داریاں بہت بڑھ گئی ہیں اب میرے اعضاء میں ضعف ہے میں کمزوری محسوس کر رہا ہوں رعیت بہت بڑھ گئی ہے جس کی ذمہ داری ہے تو مجھے تو اپنے پاس بلا لے اور اٹھا لے اس سے پہلے کہ میں اپنی ان ذمہ داریوں کے بارے میں مسئول بن جاؤں اور ان کا حق ادا نہ کر تو روایات میں آتا ہے کہ اس کے بعد چند ہی دن اس دنیا میں انہوں نے بسر کیے ہیں اس کے بعد یہ قاتلانہ حملہ ہوا 3 دن آپ زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا رہے ہیں ابو لولو فیروز
एक मजूसी ईरानी गुलाम था हजरत मुगीरा इब्ने शोबा का रजी अल्लाह तआला। हजरत उमर ने खास फायदा बनाया हुआ था, गैर मुस्लिमों के मदीने में दाखिले पर पाबंदी थी। हजरत मुगीरा इब्ने शोबा ने खास तौर पर सिफारिश करके हजरत उमर से इजाजत हासिल की अबू लूलू फिरोज के लिए कि उसे मदीने में आकर काम करने की इजाजत दी जाए, इसलिए कि वो बहुत से फनून से वाकिफ है। हजरत उमर ने इजाजत दे दी। चंद दिनों के बाद वो फरियादी बनकर हाजिर हुआ हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में कि मेरे आका जो है हजरत मुगीरा इब्ने शोबा रजी अल्लाह तआला अन्हु, वो मुझसे बहुत ज्यादा टैक्स वसूल करते हैं। यानी ये मामला था कि जो गुलाम होते थे वो अपना काम करते थे लेकिन अपनी आमदनी में से एक हिस्सा वो अपने उन आकाओं को देते थे कि जिनकी वो गुलामी में थे। तो हजरत मुगीरा इब्ने शोबा ने जो मकदार मुकर्रर की 2 दिरहम रोजाना, इस पर उसने एहतजाज किया कि ये बहुत ज्यादा है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने उससे सवाल किया कि तुम क्या क्या काम जानते हो। जब उसने गिनवाए कि मैं ये काम जानता हूं, तो हजरत उमर ने फैसला किया कि फिर ये 2 दिरहम रोजाना ज्यादा नहीं। इस पर वो बहुत गजबनाक हुआ। हजरत उमर ने भी उससे एक फरमाइश की कि मेरे लिए एक ऐसी चक्की बना दो जो हवा से चलती हो और वो आटा पीसे। तो उसने उसी गुस्से में ये कहा कि हाँ, आपके लिए तो मैं ऐसी चक्की बनाऊंगा जिसकी याद रहती दुनिया तक बाकी रहे। इस पर हजरत उमर ने जब वो चला गया तो जो लोग मजलिस में हाजिर थे उनसे आपने फरमाया कि ये शख्स मुझे कत्ल की धमकी दे गया है। लेकिन नोट कीजिए कि इस्लाम ने जो निजाम दिया है नौ इंसानी को, वो निजाम जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आता फरमाया, और जैसा कि मैंने बारहा अर्ज किया है कि अगर उसको पूरी तरह शबाब में देखना हो, लिली इन ब्लूम जिसे कहते हैं अंग्रेजी में, कि फूल पूरी तरह खिल गया हो, अगर वो निजाम उस कैफियत में आप देखना चाहें तो वो दर हकीकत खिलाफत उमर फारूक का दौर है रजी अल्लाह तआला। वो तमाम खसाई, वो तमाम बरकत जो उस निजाम में है, निजाम अदल इज्तमाई, वो अपने नुक्ते उरूज पर नजर आते हैं हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के अहद खिलाफत में। उसी निजाम का एक पहलू ये भी है कि इंसान तबअन आजाद है। उसी निजाम का एक पहलू कोई बंदिश बगैर किसी के इंसान के नहीं लगाई जा सकती। खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने का एक वाकया है कि किसी शख्स को, मदीने के किसी शख्स को किसी सुबह में गिरफ्तार किया गया। हुजूर खुतबा दे रहे थे कि शख्स ने खड़े होकर कहा कि मेरे पड़ोसी को किस जुर्म की पादाश में गिरफ्तार किया गया। हुजूर ने एराज फरमाया, उसकी बात का नोटिस नहीं लिया, दूसरी तरफ आपने रुख कर लिया, वो उधर फिर आ गया, उसने फिर सवाल किया, तो हुजूर ने फौरन हुक्म दिया कि उसको रिहा कर दिया जाए। यानी ये कि अगर कोई सबूत मौजूद नहीं है तो मालूम हुआ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह अमल से कि फिर वाकईतन उसको गिरफ्तार रखना, पीरी में रखना, महबूस रखना फिर ये सही नहीं है, बल्कि उसको रिहा कर दिया जाना चाहिए। यही मामला हमें नजर आता है अपनी आखिरी तकमीली शान में, फिर ये सही नहीं है, बल्कि उसको रिहा कर, यकीन के साथ ये बात कह रहे हैं, यही मामला बताता है अपनी। और उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु कोई आम इंसान नहीं है। 10 बरस से ज़ायद अरसा हो चुका है कि इस्लाम की चक्की जो चल रही है तो उसके मरकज जो है उसके, जैसे कि मैंने मिसाल दी थी कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब एक मौके पर फारिस के महाज पर, ईरान के महाज पर सूरत हाल कुछ मखबूस हो गई थी, तो हजरत अहमद जब इरादा किया था कि वो खुद महाज पर जाए और मुसलमान अफवाज की कमान खुद करें, तो हजरत अली ने मुखालफत की थी और उन्होंने मशवरा दिया था और ये अल्फाज फरमाए थे कि आपका अपनी जगह से ही जाना ये तो पूरे इस निजाम के दरहम बरहम करने का सबब बन सकता है। और यही तस्वीर दी थी कि चक्की उसी वक्त तक चलती है जबकि उसकी वो किल्ली अपनी जगह पर कायम रहे। तो आपकी मिसाल तो इस पूरे निजाम के लिए दी थी कि चक्की उसी वक्त तक चलती है जब तक वो चक्की जो है घूम रही थी किसी शख्सियत के गिर्द, और कितने फतूहात का दायरा कहां से कहां तक पहुंचा था